जो भी हो एम्बेसडर ये है, और इसका यहाँ पे इंजन वगैरह यहाँ पे है, देख सकते हैं इंजन में क्या क्या होता है। नीचे में नीचे वाला पार्ट देखिए, ये सोलर पैनल है जिससे कि कार चल सकता है सोलर पैनल से। ये प्रोजेक्ट बनाया गया है किसी स्टूडेंट के द्वारा। अभी हम यहाँ पे फ्लूइड लैब में हैं, ये मैकेनिकल लैब का एक पार्ट है, और इसमें सर बताने वाले हैं कि इस मशीन का जो यहाँ पे मशीन है इसका क्या काम है और क्या रिजल्ट है, और इस लैब में जितने भी मशीन्स है उस सब के बारे में सर कुछ नॉलेज देंगे हमको। चलिए शुरू कीजिए सर इस मशीन से। हमारी कपलान टर्बाइन है, ठीक है। दिस वन टर्बाइन इज बेसिकली यूज टू हैव टू फाइंडिंग आउट द एफिशिएंसीज। We yes, have sir. A did lab is having three turbines, Pelton turbine, Francis turbine, and this one is yes, Kaplan turbine. Okay? Yes, sir. And similarly, as well as this is your second one is Francis turbine. These are three turbines we have to find out efficiency, because efficiency, there are different load, how much type of load we have to use. So there is it, you can see here, there is a load yes, we use. And using that this load, we can increase and decreasing to find yes, out sir. Efficiency. Yes, sir. This decreases and increases. Yes, by using this spring weight, it can be weight yes, increase and decrease. Yes, using sir. This weight, you can easily find out efficiency. Okay? Yes, sir. Similarly, as well as this is your Pelton turbine. You can see here, these are two types of spring. This is dead weight. And yes, sir. By using this spring, you can easily increase, maybe decrease weight, and you find out the efficiency. Yes, sir. Okay? Okay. And next one is apparatus is your hydraulic ram. Hydraulic ram. Yes, we have to use basically hydraulic ram to use pumping the water to high yes, level, high head. You can say high head. Head yes, means sir. Height. You can yes. say height. By using this hydraulic ram, you can use to water to high head. Okay. Okay. Now this one is your reciprocating yes, pump. You can see this. You can see this is the reciprocating pump. By using, we have to basically two pump. This is centrifugal and this one is reciprocating. In this apparatus, we have to find out the efficiency both pump, the centrifugal as well as reciprocating, and comparison both of them. Yes, sir. Okay. You just to find a comparison or find the efficiency and then comparison both of them, which one is best. It's depending on the basically pump is depending on we have to use different type of fluids. Just like some food having a light viscosity yes, and sir. Some having a more viscosity. So by using different type of fluid, we have to find out efficiency of both pump. Okay, sir. And this is your centrifugal pump. This one is centrifugal. Yes, sir. Now this is your Bernoulli apparatus. इसका काम क्या होता है सर? यस, Bernoulli apparatus वी हैव टू ऑलरेडी यू कैन इजीली आई थिंक 11 12th में सबको बताई जाती है कि Bernoulli theorems क्या होती है। यस सर, उसका एक प्रूफ है। इसमें क्या करते हैं हम, वी हैव टू फाइंड आउट एनर्जीज ऑल लेवल्स। यस सर, डिफरेंट पे हेड्स पे एनर्जी फाइंड करेंगे एंड देन ड्यूरिंग द डिस्टेंस, आप देख सकते हैं यहाँ पे नोजल लगी है। यस सर, स्मॉल डिस्टेंस पे नोजल्स हैं, पॉइंट्स हैं, एंड यूजिंग द दिस पॉइंट्स वी हैव टू फाइंड आउट एनर्जी एज वेल एज डिस्टेंस एंड मेकिंग ए ग्राफ। यस सर। ओके, next one is your due to loss of fittings. That means you can see here this apparatus is pipe here different diameter, this one is different diameter, and this one is two joint, this one is two joint, yes, this one sir. Is two joint. There we have to finding out the losses, that is losses, yes, friction losses, yes, due to the band, maybe band due to the sudden enlargement, okay, due sir. To the sudden compaction. By using this apparatus we have to find out loss bit different yes. By using this one, yes, suppose sir. We have to find out band loss, to apply this one. Yes, suppose sir. We have to find out the compaction, this one. By using this one, we have to find out loss. Yes. Sir, थोड़ा चलिए वहाँ पे इंजन के बारे में बता दीजिएगा। इस इंजन का क्या काम होता है, यहाँ पे जो ये मशीन लगा हुआ है बताइए सर। आप देख सकते हैं ये आपका 4-स्ट्रोक डीजल इंजन से, ठीक है। यस सर, पूरा सिस्टमेटिक डायग्राम बना हुआ है इसका, पूरा आपका सामने पूरा पैटर्स रखा हुआ है, ये पूरा वर्किंग में होता है। इसको हम ऑन करते हैं डीजल से स्टार्ट करने के बाद yes, इसकी एफिशिएंसी फाइंड करते हैं, वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या होती है, इसकी थर्मल एफिशिएंसी क्या होगी, वो yes, सब इसमें हमने फाइंड की जाती है। दिस वन इज योर 4-स्ट्रोक डीजल इंजन। यस, इसको एफिशिएंसी के लिए एफिशिएंसी फाइंड होता है इससे, वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी कितनी क्या हुआ। आ जाइए इधर आ जा। और सर ये कौन सा इंजन? ओके, तो गाइज यहाँ पे देख लीजिए, ये मशीन है 4-स्ट्रोक
फोर सिलेंडर इंजन, ये फोर सिलेंडर इंजन है जो कि जानते होंगे आप, कहा जाता है ट्रैक्टर वगैरह फोर सिलेंडर का होता है, फाइव सिलेंडर का होता है, थ्री सिलेंडर का होता है, पहले वाला जो यहाँ पर ट्रैक्टर वगैरह थे वो सब एक सिलेंडर दो सिलेंडर का होता था, उसी टाइप का एक मशीन है। इससे भी उसका कुछ ना कुछ ये एफिशिएंसी फाइंड किया जाता है। तो अब यहाँ पे कार का इंजन है, देख लीजिए यहाँ पे ये कार लगा हुआ है, ये पहले ज़माने का कार है जो कि अभी भी है, एम्बेसडर इसको कहा जाता है। और ये कौन टाटा निकाला था ना, टाटा का ही था, जो भी हो एम्बेसडर ये है। और इसका यहाँ पे इंजन वगैरह यहाँ पे है, देख सकते हैं बच्चे गो कार्ट्स के जो इवेंट्स करते हैं, गो कार्ट्स इवेंट्स, उसके बच्चे को बनाए गए मॉडल्स है। अच्छा, यहाँ पे कुछ हमारे सीनियर भैया लोग थे जो कि इनका कुछ प्रोजेक्ट दिया गया था वो बनाए। और यहाँ पे देखिए इंजन में क्या क्या होता है, नीचे में नीचे वाला पार्ट देखिए, ये सोलर पैनल है जिससे कि कार चल सकता है सोलर पैनल से, ये प्रोजेक्ट बनाया गया है किसी स्टूडेंट के द्वारा। और यहाँ भी कुछ प्रोजेक्ट वगैरह हैं, देख सकते हैं सब यहाँ के हमारे सीनियर भैया लोग बनाए हैं। और वहाँ तो आप देख सकते हैं इसका जो इंजन होता है एम्बेसडर का, देखिए इतना ही छोटा इंजन में इतना बड़ा चलता है। ये गियर रहा, देख लीजिए ये गियर है, एक दो तीन पहले वाला। तो गाइज आशा है आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।